honk नोना गर्ल्स ग्रुप का ये न्यू सॉन्ग रिलीज हुआ। उसके परफॉर्म वीडियो पर मैं रिएक्शन करने वाला, फिर मैं इसका रिव्यू करूंगा। देना करते हुए रिएक्शन की तरफ चलता हूँ। Look at me, look at her, pics in the rearview mirror. Put 'em up, toasted, buckle up out of here. You'll be in the backseat, hit the gas, we turn it up, yeah. Get in the taxi, never pass me, ready, set, go. Get on the encore. Get on the encore. Get on the encore. Wheels on the bus go round and round. Got that junk in the trunk and we make it bounce. Tropical taste with my itty bitty waist, but my heart in your face and I always get my way. Bumping that bass and I make a speaker break. Gotta take it to your place, but I won't drive straight. N-O-N-A on the license plate. Kaka-ate, jump to like me. If you're wondering, baby, how I got it on my own, I've been working all day, all night, all day, all night, all day long. Get on the encore. Get on the encore. Get on the encore. रिएक्शन देख लियो का नोना का जो न्यू गाना हो गई मेरा फेवरेट बन चुका है। और उसकी इससे भी पहले एक परफॉर्मेंस वीडियो आई थी जिस पे मैंने रिएक्शन किया था, वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई थी। उनके कॉस्ट्यूम भी, ये जिस पे मैंने अभी रिएक्शन किया, ये इनकी सेकंड परफॉर्म वीडियो है होंग सॉन्ग की नोना की। ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। सबसे पहले मैं इनके कॉस्ट्यूम से स्टार्ट करूँ तो सबसे पहले मैं जिसने पर्पल और वाइट टॉप और ब्लैक शॉर्ट्स पहनी है और उसने ब्लैक हैट पहनी है लेदर वाली, वो काफ़ी प्यारी, काफ़ी हॉट, काफ़ी सेक्सी लग रही है। फिर मैं जिसने ब्लैक टॉप जीन्स पैंट पहनी वो भी हॉट लग रही है। फिर जिसने ब्लैक टॉप और जीन्स स्कर्ट पहनी वो भी हॉट लग रही है। फिर जिसने पर्पल टॉप और ब्लैक पैंट पहनी वो भी काफ़ी हॉट लग रही है। तो नोना की ये चारों मेंबर काफ़ी हॉट लग रही है। लेकिन ये पर्पल टॉप और ब्लैक शॉर्ट्स वाली, ये ब्लैक लेदर हैट वाली है ना, वो सेक्सी काफ़ी ज़्यादा लग रही है। बाकी तीन मेंबर भी हॉट लग रही है। और होंग की परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। इनके डांस रैप, ये गाना मेरा फेवरेट बन चुका है नोना का, ये न्यू वाला भी। तो नोना के अपने जितने भी गाने आ रहे हैं सभी मेरे फेवरेट बन चुके हैं। मेरे फेवरेट गर्ल्स ग्रुप में से एक बन चुका है नोना। हाँ, मुझे बताएं नोना के जो न्यू गाना हो आपको कैसा लगा, इसकी परफॉर्मेंस वीडियो कैसे लगी, मेरे रिएक्शन रिव्यू कैसा लगा, सब चीज़ें मुझे बताया। तो मैं इस वीडियो में नेक्स्ट रिएक्शन में मिलता हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।